लो जी मित्रों आप लेके आए अपने बुलेट वास्ते घैंट जी चीज़ आ चेक करो पता चीज़ आ ठीक है जी अपना बुलेट के फिटिंग भी करा ली हैगी मतलब आपे करिए कि थोड़ा आवाज़ चेक करो एक बार क्या घैंट आवाज़ बनेगी मतलब तां दियां गल्लां नहीं आवाज़ आ चेक ये है कि मेरा बिना रेस से आवाज़ मेरी राइडिंग का बड़ी घैंट साउंड आवागी आप चैनल आप फुल वीडियो अपलोड कर दी है फिटिंग की इसका रिव्यू भी प्राइस भी सब कुछ सब डिटेल वीडियो के दसा वीडियो फुल जाके देखो चैनल से ओके रिपोर्ट है जी देखो पूरी एक बार साउंड चेक करो भाई पूरी तरह ये गल्लां नहीं फुल वीडियो देखो जी आगे टर्बो ला दिया अपने बुलेट सीटें मारू ट्रैक्टर मांगू